iron deficiency anemia, the actual iron deficiency anemia. So now I would like to start iron deficiency anemia topic. So last class we are already seen regarding the iron metabolism, digestion, okay, absorption, uses, okay, and storage form, functional form, and the food substances that use positive influences, the food substances, some of the food substances that use negative influences, okay, then it is enter into the, first of all, the iron is available to the body in two forms, animal product and plant product. Animal product is called as heme, and plant product is called as, plant product iron is called as, it is in the form of ferric form, then ferric form converted into ferrous form. Okay, ferric form converted into ferrous for ferroreductase enzymes. Okay, in the availability of the ferroreductase enzymes. Okay, then this heme is import in the duodenum by the divalent metal transferase. Okay, divalent DMT enzymes that import the heme iron from the stomach. Okay, then iron is stored in the body, iron available in our body in the two form. One is storage form, in storage form ferritin, and another one is the functional form. Functional form is enter into the blood circulation, in the blood. Okay, storage form here apoprotein protein substances that is a combined with the iron that forms the ferritin and hemosiderin are the storage form of iron. Iron हमारा body में ferritin and hemosiderin दो तरह से store होता है. Okay, next functional form का iron blood में चला जाता है. Okay, after entering into the blood, the liver, from the liver, okay, there is a protein substances that is a transferritin, then that is called as transferritin. Then transferritin bind with the iron substances, blood iron substances, then it is enter into the bone marrow. Okay, then it is enter into the bone marrow. Okay, in the bone marrow, okay, bone marrow is also one of the part, or in the bone marrow cell, every cell consisting of mitochondria. In bone marrow cell, the mitochondria consisting of succinyl coenzyme plus, okay, succinyl coenzymes arrange isme, or glycine. Okay, succinyl coenzyme and glycine, the both enzymes, okay, the combination of both enzymes that forms the succinyl coenzyme plus glycine. Okay, dono milke banate hain, kya banate hain, ALA. Okay, amino, okay, lovolulonic acid. Okay, the combination of the two amino lovolulonic acid that forms the, okay, pyloric ring. Okay, the four pyrrole ring. Okay, two amino lovolulonic acid that forms the pyrrole ring. Okay, the four pyrrole ring that forms the protophore pyrrole ring. Okay, protophore pyrrole ring. Okay, this protophore pyrrole ring in the center of the, okay, center of the protophore pyrrole ring, here the iron is, okay, loaded in the center of the protophore pyrrole ring. Okay, this is called as heme. Okay, isko humne heme bolte. Then it is a combined with the globin is a, okay, messenger RNA ne protein substances, messenger RNA ek protein ka substance release karte hai, usko globin bolte hai. So heme and globin combination mein milke hemoglobin hota hai. This hemoglobin is enter into the erythroblast se ye kya hota hai, erythroblast, erythrocytes, last erythrocytes hota hai. Okay, so immature cells से mature RBC बनाते हैं. ऐसे mature RBC बनाने में ये iron is very essential. ठीक है, this positive influencer, some of the food items, citric acid, glucose, sucrose, glucose that helps to increase the absorption of iron.
क्योंकि बॉडी में आयरन एब्सॉर्प्शन के लिए सिट्रिक एसिड ग्लूकोज बहुत एब्सॉर्प्शन को इंक्रीज करते हैं, जिसको हमने पॉजिटिव इन्फ्लुएंसर बोलते हैं। सम ऑफ द फूड सब्सटेंसेस लाइक टैनेट्स, पैलेट्स मतलब व्हीट, टी ओके, फास्फेट्स एंड ऑक्सलेट्स, टोमेटो जूस, ये सब दिस ऑल आर व्हाट, दिस आर नेगेटिव इन्फ्लुएंसर। ओके, इससे क्या होता है कि ज़्यादा एब्सॉर्प्शन होता नहीं है। ओके, दिस इज द नॉर्मल मैकेनिज्म। सो ये आयरन हीमोग्लोबिन, आयरन कहाँ होता है तो प्रोटोपोरफायरोल कहाँ होते हैं, हीमोग्लोबिन में, ये रेड ब्लड सेल्स में, बोन मैरो में रहता है, बोन मैरो से हीमोग्लोबिन बनाते हैं। तो हीमोग्लोबिन बनाने में ये बहुत इंपॉर्टेंट है आयरन, दैट्स वाई अगर ये आयरन का डेफिशिएंसी हो गया, तो आयरन का डेफिशिएंसी हो गए तो सो आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया होता है। सो हम अभी आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया के बारे में स्टडी कर रहे हैं। ये नॉर्मल मैकेनिज्म वेरी इंपॉर्टेंट है, सो यू शुड बी रिमेंबर दिस, बिकॉज वंस यू हैव अंडरस्टैंड दी, दिस इज द नॉर्मल थ्योरी, सो यू कैन ईजीली अंडरस्टैंड दी डेफिनेशन, काजेस, देन पैथोफिजियोलॉजी, ओके, देन मैनेजमेंट, ओके, ईजीली अंडरस्टैंडेबल होता है। सो नाउ वी आर स्टार्ट रिगार्डिंग दी आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया, डेफिनेशन ऑफ आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया, ओके, व्हाट इज द डेफिनेशन। सो आयरन के कमी की वजह से लिए जो बॉडी का अंदर अनेमिया होता है, उसको आयरन डेफिशिएंसी एनेमिया बोलते हैं। अनेमिया मीन्स इट इज अ लैक ऑफ हीमोग्लोबिन, इट इज अ ओके, हीमोग्लोबिन लेवल इज लेस इन दी बॉडी, ओके, बॉडी में हीमोग्लोबिन लेवल कम होता है। क्यों कम होता है? बिकॉज ऑफ दी लैक ऑफ दी आयरन इंटेक, और आयरन इंटेक की वजह से, आयरन कमी की वजह से अनेमिया होते हैं, उसको हमने आयरन डेफिशिएंसी एनेमिया बोलते हैं। ओके, डेफिनेशन ऑफ आयरन डेफिशिएंसी एनेमिया इज द आयरन डेफिशिएंसी एनेमिया डेवलप्स, आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया कब होता है, आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया डेवलप्स वन व्हेन दी आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया डेवलप्स व्हेन दी बॉडीज स्टोरेज ऑफ आयरन इज व्हेन दी बॉडी स्टोरेज ऑफ आयरन इज टू लो टू सपोर्ट दी ओके, रेड ब्लड सेल्स मतलब रेड ब्लड सेल मैच्योर होने के लिए, रेड ब्लड सेल बनाने के लिए, रेड ब्लड सेल्स में हीमोग्लोबिन होते हैं, रेड ब्लड सेल्स बनाने के लिए जो आयरन हमारा बॉडी में चाहिए होता है, ये उतना आयरन हमारे बॉडी में नहीं होता है। सो आयरन के कमी की वजह से लिए तो रेड ब्लड सेल्स को सपोर्ट भी नहीं मिलते, हीमोग्लोबिन बनाते नहीं है, इस कंडीशन को हमने आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया बोलते हैं। आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया मींस इट इज अ ओके, इट इज अ लैक ऑफ और इट इज अ एनीमिया व्हिच इज कॉज्ड ड्यू टू द डेफिशिएंसी ऑफ आयरन, और इट इज अ व्हेन द आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया डेवलप व्हेन द बॉडी इज ओके, व्हेन द बॉडी स्टोरेज ऑफ आयरन इज टू लो टू सपोर्ट द रेड ब्लड सेल्स, ओके, रेड ब्लड सेल्स इनएडिक्वेट, इट इज अकर्स ड्यू टू द इनएडिक्वेट डाइटरी इंटेक, इट इज अकर्स मेनली ड्यू टू द इनएडिक्वेट डाइटरी इंटेक भी होता है, इनएडिक्वेट डाइटरी इंटेक से भी हो सकते हैं, और हेवी ब्लड लॉस कोई भी रीजन से बॉडी के अंदर जो स्टोर होता है आयरन, उसको आयरन स्टोर कमी को जिसने रेड ब्लड सेल्स को सपोर्ट ही नहीं मिलते, इसके वजह से जो एनीमिया होता है, उसको हमने आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया बोलते हैं। आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया डेवलप इन दी बॉडी स्टोरेज ऑफ आयरन इज टू लो टू सपोर्ट दी रेड ब्लड सेल्स, इट इज मेनली अकर्स ड्यू टू दी ओके इनएडिक्वेट इनटेक ऑफ दी आयरन सोर्सेस एंड इनएडिक्वेट एब्जॉर्प्शन और हेवी ब्लड लॉस। सो दिस इज द कंडीशन दैट कॉजेस दी आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया। ओके, नेक्स्ट इज कॉजेस ऑफ आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया, एटियोलॉजिकल फैक्टर। आयरन डेफिशिएंसी होने के लिए मेन फोर इंपॉर्टेंट चीज है, देर आर फोर इंपॉर्टेंट कॉजेस दैट मीन ड्यू टू द आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया। फर्स्ट वन इज डिक्रीज्ड इंटेक, हमने आयरन को कम खाते हैं, इसको डिक्रीज्ड इंटेक बोलते हैं। नेक्स्ट
डिक्रीज्ड एब्जॉर्प्शन, डिक्रीज्ड एब्जॉर्प्शन, डिक्रीज्ड इंटेक में भी हो सकता है, डिक्रीज्ड एब्जॉर्प्शन में भी हो सकता है, आयरन डिफिशिएंसी एनीमिया, नहीं तो इंक्रीज्ड डिमांड व्हेन बॉडी नीड्स एक्सेसिव आयरन, मींस द बॉडी नीड्स मोर देन द इनटेक एंड मोर देन द एब्जॉर्प्शन, दैट इज इंक्रीज डिमांड, हमारे बॉडी को ज़्यादा चाहिए होता है तब, नहीं तो इंक्रीज ब्लड लॉस, इंक्रीज ब्लड लॉस, ठीक है। दीज आर द मेन इंपॉर्टेंट कॉजेस ऑफ आयरन डिफिशियंसी एनीमिया, आयरन डिफिशियंसी एनीमिया होने के लिए ये चार इंटेक मोस्ट कॉजेस हो सकते हैं, डिक्रीज इंटेक, डिक्रीज एब्जॉर्प्शन, इंक्रीज डिमांड एंड इंक्रीज ब्लड लॉस, ओके। सो वी विल मूव वन बाय वन, फर्स्ट वन इज इंक्रीज इंटेक, इंक्रीज इंटेक से कैसे आयरन कम होता है, व्हाट आर द फैक्टर्स कंट्रीब्यूटिंग टू दिस, द फैक्टर्स कंट्रीब्यूशन विद द इंक्रीज डिक्रीज इंटेक, कौन सा फैक्टर्स में हमने आयरन को कमी खा सकते हैं, ठीक है। सबसे पहला डिक्रीज इंटेक इज मेनली, ठीक है, द डिक्रीज इंटेक इज मेनली बाय द In the developing country, okay, the people's intake only plant sources, okay, some of the countries they use only plant sources, okay, animal sources को food, meat वगैरह non-vegetarian खाता नहीं है, ओके। इसके वजह से क्या हो सकता है, इन द डेवलपिंग कंट्रीज द पर्संस हु हैव द हैबिट्स ऑफ यूजिंग द ओनली वेजिटेरियन, ओके, दैट मे लीड टू द ओके आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया, व्हाई, बिकॉज द आयरन इज पुअरली अवेलेबल इन द प्लांट सोर्सेस में आयरन बहुत कमी मिलता है, मीन्स द आयरन क्वालिटी इज वेरी लो एंड आयरन अवेलेबिलिटी इन द प्लांट सोर्सेस इज वेरी लेस and bioavailability is also very less, means as well as in the plant sources iron is available to the body in the form of ferric form is converted into ferrous form, so that is a complex process, that's why the non-vegetarian the vegetarian peoples are suffered with the iron deficiency anemia, that comes under the decreased intake ho sakta hai, okay. Next, infant लेस देन वन ईयर, जीरो टू वन ईयर एज बेबी को, ठीक है, न्यूनेट के बाद मीन्स 28 डेज टू एक मंथ से वन ईयर का बेबी को हमें क्या बोलते हैं, इन्फेंट बोलते हैं, इन्फेंट में हो सकता है, क्योंकि बिकॉज आफ्टर सिक्स मंथ और ड्यूरिंग दिस पीरियड द बेबी नीड्स द हाइएस्ट अमाउंट ऑफ आयरन, ठीक है, जब बच्चा बॉडी में होता, मदर को उम्र में होता है तब आयरन डिफिशियंसी होता नहीं है, क्योंकि मदर से मिलता है, जब बच्चा एक महीने के बाद हो गया और एक साल में हो गए तो उसको तब ग्रोइंग पीरियड होता है, सो ग्रोइंग पीरियड में आयरन ज़्यादा चाहिए होता है, सो दैट्स व्हाई द इन्फेंट एज इज आल्सो वन ऑफ द रिस्क फैक्टर्स फॉर डिक्रीज इनटेक, रिस्क फैक्टर फॉर डिक्रीज इनटेक, उसको इतना अवेलेबिलिटी मिलता नहीं है, इसकी वजह से कम हो सकता है, ओके। नेक्स्ट, चिल्ड्रन में भी हो सकता है, चिल्ड्रन, ओके, चिल्ड्रन आर हाई रिस्क बिकॉज इट इज ऑल्सो वन ऑफ द एज ग्रुप ऑफ ग्रोइंग पीरियड, ओके, ग्रोइंग पीरियड है उसमें भी हो सकता है। नेक्स्ट, ओल्ड एज में भी आयरन डिफिशियंसी में हो सकता है, क्योंकि द बॉडीज इम्यूनिटी इज वेरी लो, सो इट इज़ अनेबल टू रेगुलेट द आयरन, ओके, बॉडी को रेगुलेट करने में नहीं हो सकता है, सो ज़्यादा लॉस ही होता है इम्यून थ्रू स्टूल थ्रू शर्ट थ्रू, सो लेस इम्यूनिटी की वजह से ओल्ड एज के बाद इम्यूनिटी लेस होता है, इम्यूनिटी लेस की वजह से सो धीरे धीरे एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी भी कम होता है, इनटेक कैपेसिटी भी कम होता है, सो आयरन डेफिशिएंसी होने का चांसेस होता है, दिस ऑल फैक्टर्स आर कम्स अंडर द डिक्रीज्ड इनटेक, एटियोलॉजिकल फैक्टर्स ऑफ आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया, फर्स्ट वन इज डिक्रीज इनटेक कब हो सकता है, द डेवलपिंग कंट्रीज द पीपल्स आर यूज ओनली वेजिटेरियन, द वेजिटेरियन पीपल्स आर गेटिंग आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया बिकॉज द वेजिटेरियन प्रोडक्ट्स हैव द लेस क्वांटिटी ऑफ आयरन एंड लेस बायो अवेलेबिलिटी एंड लेस एब्जॉर्प्शन
मैकेनिज्म होता है, सो दैट्स व्हाई दिस इज अ वन ऑफ द टेक्नोलॉजिकल फैक्टर. इन्फेंट 28 डेज टू वन ईयर ऑफ एज, बिकॉज ऑफ इन्फेंट, इन द इन्फेंट एज द आयरन इज वेरी एसेंशियल फॉर द ग्रोइंग पीरियड, दैट्स व्हाई सो आयरन डेफिशिएंसी मोस्ट कॉमन इन द इन्फेंट. सो इन चिल्ड्रन, चिल्ड्रन इज ऑल्सो रैपिडली ग्रोइंग एज, सो दैट्स व्हाई सो डिमांड इज एक्सीड इन द चिल्ड्रन पीरियड, सो दैट्स व्हाई आयरन डेफिशिएंसी इज मोर कॉमनली सीन इन द चिल्ड्रन पीरियड. देन ओल्ड एज, इन द ओल्ड एज द ऑल द फंक्शंस इन द बॉडीज आर अल्टर्ड, लेस इम्यूनिटीज, लेस इम्यूनिटी हो सकता है, देन द बॉडी इज अनेबल टू एब्सॉर्ब प्रॉपरली, सो दैट्स व्हाई लीड टू द डिक्रीज इनटेक और आयरन डेफिशिएंसी इज मोस्ट कॉमन अकर्स. Decreased intake, first etiological factor is decreased intake. Okay, decreased intake old age, children, infant, then decreased absorption, second cause is decreased absorption. Okay. Decreased absorption कब हो सकते हैं? Absorption हमारे body में कम होता कब है? कब मतलब सर्टन नेगेटिव इन्फ्लुएंसर, ओके नेगेटिव इन्फ्लुएंसर फूड आइटम्स बोला मैंने, द फूड आइटम्स विच हैव द नेगेटिव इन्फ्लुएंस ऑन द आयरन एब्सॉर्प्शन. सो फॉर एग्जांपल हाइट्रेट्स, हाइट्रेट्स बोलते हैं उसको, हाइट्रेट्स मीन्स व्हीट, जब हमने व्हीट खाता है सो व्हीट्स आर द हाइट्रेट्स, दिस आर कॉन्ट्रीब्यूटिंग विद द लैक ऑफ एब्सॉर्प्शन ऑफ आयरन, हमारे बॉडी में आयरन एब्सॉर्प्शन को रोकवा देते हैं व्हीट, ओके हाइट्रेट्स. नेक्स्ट इज टी, टी मीन्स टेनेट्स, टेनेट्स दीज आर द टेनेट्स मीन्स टी इन इंडिया, एक्सेसिव कंजम्पशन ऑफ टी, इंडिया में तीन टाइम चार टाइम हर रोज टी पीते रहते हैं, टी वो आयरन के एब्जॉर्प्शन रुकवा देते हैं, आयरन एब्जॉर्प्शन करने नहीं देते हैं, ओके. सो सर्टन फूड आइटम्स दैट मे लीड टू द डिक्रीज एब्जॉर्प्शन ऑफ आयरन इन अवर बॉडी, सो व्हीट, टी, कार्बोनेट्स, कार्बोनेट्स फास्फेट्स ओके. नेक्स्ट ऑक्सलेट्स, ऑक्सलेट्स मीन्स टोमेटो, टोमेटो में ऑक्सलेट्स होता है, ओके सो टोमेटो जूस, सो दिस मे लीड टू द लैक ऑफ एब्सॉर्प्शन ऑफ आयरन इन द स्मॉल इंटेस्टाइन, इंटेस्टाइन में आयरन एब्सॉर्प्शन को रुकवा देते हैं सर्टन फूड आइटम्स विच कॉन्ट्रीब्यूशन विद द लैक ऑफ आयरन एब्सॉर्प्शन इन द स्मॉल इंटेस्टाइन, फाइटेट्स, टेनेट्स, कार्बोनेट्स, फास्फेट्स, ऑक्सलेट्स, ओके. नेक्स्ट क्यों हो सकता है? गैस्ट्रेक्टोमी से भी हो सकता है, गैस्ट्रेक्टोमी इट इज मीन्स सर्जिकल रिमूवल ऑफ द स्टमक, ओके. स्टमक को हमने साइज कम करते हैं, सर्जिकल रिमूवल ऑफ द स्टमक, साइज स्टमक का साइज कम करते हैं, सो इन द स्टमक दैट फेरस इज कन्वर्टेड इन टू, सॉरी फेरिक इज कन्वर्टेड इन टू फेरस. हमने मैं बोला था क्या, अगर प्लांट प्रोडक्ट्स को खाने के बाद क्या होता है, स्टमक में डाइजेस्ट होते हैं, फेरिक फॉर्म होता है, फेरिक फॉर्म इज कन्वर्टेड इनटू फेरस फॉर्म बाय इन द फेरोरिडक्टेज एंजाइम्स, ओके. फॉर द एक्टिवेशन ऑफ फेरोरिडक्टेज एंजाइम्स हाइड्रोक्लोरिक एसिड इज वेरी एसेंशियल, हाइड्रोक्लोरिक एसिड बहुत इंपॉर्टेंटली चाहिए होता है उधर, सो दैट्स व्हाई इन केस ऑफ गैस्ट्रेक्टोमी हमने स्टमक को रिमूव कर दिया, स्टमक को पार्ट को रिमूव कर दिया, तो द साइज ऑफ द स्टमक इज डिक्रीज एज वेल एज द सिक्रीशन ऑफ हाइड्रोक्लोरिक एसिड इज इम्पेयर्ड, दैट्स व्हाई द इम्पेयर्ड हाइड्रोक्लोरिक एसिड एंड इम्पेयर्ड साइज इन द स्टमक दैट मे लीड टू द इम्पेयरमेंट इन द एब्जॉर्प्शन मैकेनिज्म, ओके. फेरिक फॉर्म में, फेरस फॉर्म होने में क्या होता है, इम्पेयरमेंट होता है, सो दैट इज ऑल्सो वन ऑफ द इम्पोर्टेंट कॉन्ट्रीब्यूटिंग फैक्टर दैट लीड टू द डिक्रीज एब्जॉर्प्शन, इससे भी कम हो सकता है, ओके. नेक्स्ट माल एब्सॉर्प्शन डिसऑर्डर, माल एब्सॉर्प्शन डिसऑर्डर, ओके. माल एब्सॉर्प्शन डिसऑर्डर मीन्स सडन डिसऑर्डर्स विच में कॉजेस द लैक ऑफ एब्सॉर्प्शन, एब्सॉर्प्शन को रुकवा देते हैं. सीलिक डिसऑर्डर देखा था हमने, इंटेस्टाइनल ऑब्स्ट्रक्शन हो, सीलिक डिसऑर्डर हो, ये कंडीशन में क्या होता है, और विटामिन डेफिशिएंसी बॉडी में, ये कंडीशन में एब्सॉर्प्शन नहीं होता, वो कंडीशन में भी आयरन डेफिशिएंसी में होने के चांसेस होते हैं. दीज आर द कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर्स ऑफ डिक्रीज एब्सॉर्प्शन, क्योंकि डिक्रीज एब्सॉर्प्शन में कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर है. डिक्रीज इंटेक में ओल्ड एज, इन्फेंट, ओके, अडल्ट एज एंड
developing countries only uses the veg diet. Okay, these are decreased intake में होता है contributing factors, decreased absorption, phytates, tannates, carbonates, phosphates, oxalates, next gastrectomy, malabsorption disorder. Okay, these are the decreased absorption contributing factors. Okay, next is increased demand. Okay, third cause is increased demand. Demand बढ़ गया तो बॉडी में आयरन का इंटेक का जरूरत ज़्यादा हो गया तो तभी भी आयरन डिफिशियंसी हो सकता है. सो दैट इज द थर्ड एटियोलॉजिकल फैक्टर इज, ओके, थर्ड एटियोलॉजिकल फैक्टर इज इंक्रीज्ड डिमांड. इंक्रीज्ड डिमांड, इंक्रीज्ड डिमांड, ओके. डिमांड कब ज़्यादा होता है, ओके, डिमांड कब हो सकते हैं ज़्यादा. सो ज़्यादा डिमांड हो सकता है. सो सबसे पहला ज़्यादा डिमांड कब होता है, इन्फेंट, ड्यूरिंग इन्फेंट पीरियड, ड्यूरिंग इन्फेंट पीरियड. बिकॉज इन्फेंट में, इन्फेंट इज अ, दिस इज अ पीरियड वेयर द बेबी ग्रोथ इज रैपिड. ओके, मीन्स ऑल द एसेंशियल मल्टी विटामिन्स, ओके, मिनरल्स आर रिक्वायर्ड ड्यूरिंग दिस पीरियड. ये पीरियड में मल्टी विटामिन्स, ओके, मिनरल्स सब कुछ चाहिए होता है. सो ये पीरियड में क्या आयरन का जरूरत बढ़ता है. सो इंक्रीज डिमांड में आता है इन्फेंट पीरियड, ओके, इन्फेंट पीरियड में ज़्यादा होता है. ओके, नेक्स्ट ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, प्रेगनेंसी, बिकॉज इन प्रेगनेंसी द हीमोडायनामिकल चेंजेस आकर्स इन दी फीमेल्स. इन फीमेल्स द ऑल दी वैल्यूज आर वेरिएशन आकर्स ड्यूरिंग प्रेगनेंसी. प्रेगनेंसी में ब्लड का वॉल्यूम बढ़ता है, ओके, प्लाज्मा लेवल बढ़ता है, हीमोग्लोबिन लेवल बढ़ने का है, एक्चुअली कम हो सकता है, एक्चुअली बढ़ने का होता है. सो द कैलोरी रिक्वायरमेंट इज आल्सो हाई, सो विटामिन रिक्वायरमेंट इज आल्सो हाई, एंड आयरन रिक्वायरमेंट इज आल्सो वेरी एसेंशियल ड्यूरिंग प्रेगनेंसी. ओके, ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, बिकॉज ड्यूरिंग प्रेगनेंसी विटामिन और आयरन इज रिक्वायर्ड फॉर द ग्रोइंग वूम. वूम को भी चाहिए होता है, इसलिए प्रेगनेंसी भी वन ऑफ द पीरियड. ओके, इन दैट पीरियड द मदर नीड्स इंक्रीज डिमांड इन दैट पीरियड. ओके, प्रेगनेंसी. नेक्स्ट इज लैक्टेशन. लैक्टेशन मीन्स, ओके, व्हेन द बेबी को मिल्क देना होगा, ब्रेस्ट मिल्क देना होगा, उस टाइम पे भी सो ये आयरन का डिमांड ज़्यादा चाहिए होता है मदर को. ओके, ठीक है. सो लैक्टेशन पीरियड, प्रेगनेंसी, इन्फेंट पीरियड एंड जेस्टेशनल एज, प्रेगनेंसी पीरियड, जेस्टेशनल एज, दीज आर दी वन सर्टन फैक्टर्स दीज रिक्वायर्स इंक्रीज डिमांड ऑफ आयरन इन इस एज पीरियड. ओके, एज ग्रुप, ये एज ग्रुप में ज़्यादा आयरन चाहिए होता है. ओके, दिस इज द इंक्रीज डिमांड. ओके, सो इंक्रीज डिमांड, decreased absorption, decreased intake. Fourth one is increased blood loss. Increased blood loss. The increased losses of iron. Increased losses of iron. Increased losses of iron. Increased losses of iron. Iron कब ज़्यादा loss होता है? Okay. आयरन कब ज़्यादा लॉस होता है? आयरन लॉसेस इन मेनली इन दी फीमेल्स. फीमेल्स में ज़्यादा से ज़्यादा लॉस होता है. ठीक है, फीमेल्स में मेनली इन गायनेकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स. ठीक है, गायनेकोलॉजिकल प्रॉब्लम मीन्स मेनस्ट्रुअल साइकिल में. ठीक है, ड्यूरिंग मेनस्ट्रुअल साइकिल द मिनिमम ओवर 30 to 70 ml ऑफ ब्लड इज लॉस. सो 30 to 70 ml ऑफ ब्लड अलॉन्ग विथ दी ब्लड the iron is also lost. So gynecological fluid में menstrual cycle से भी loss ज़्यादा हो सकता है. okay, next uterine tumor से भी, uterus में tumor है तो, so uterine tumor that may causes the bleeding. so uterus में tumor हो गया तो uterus में bleeding होने चालू होता है. so uterus में bleeding होने चालू हो गया तो उसमें भी iron ज़्यादा चाहिए होता है. okay, so increased losses of iron from कौन सा condition में ज़्यादा आयरन लॉस होता है? गायनेकोलॉजिकल प्रॉब्लम में, मेंस्ट्रुअल साइकिल में, ओके, यूट्राइन ट्यूमर में हो सकता है. ओके, नेक्स्ट, और ये गायनेकोलॉजिकल प्रॉब्लम हो गया. गैस्ट्रिक अल्सर, पेप्टिक अल्सर,
पेप्टिक अल्सर, गैस्ट्रिक अल्सर दोनों सेम है, ठीक है। इंटेस्टाइनल अल्सर, इंटेस्टाइनल अल्सर, ठीक है, इंटेस्टाइनल अल्सर्स में, पेप्टिक अल्सर्स में, ठीक है, क्योंकि इंटेस्टाइनल अल्सर्स में क्या होता है, स्टमक के क्या अल्सर्स में, सो दीज अल्सर्स अंडरगो स्मॉल अमाउंट ऑफ ब्लड लॉस इन दी स्टमक, स्टमक में थोड़ा धीरे धीरे ब्लड लॉस होते जा कंटिन्यूस होता है, वही ब्लड स्टूल के थ्रू बाहर आते हैं, हमको मालूम ही नहीं होता। सो ब्लड ब्लड लॉस इन द सेंस मीन्स आयरन लॉस, ठीक है। बॉडी में आयरन कहाँ होता है, हीमोग्लोबिन में, हीमोग्लोबिन आरबीसी में, मीन्स आरबीसी ब्लड में होता है। जैसे ब्लड लॉस होता है वैसे आयरन भी लॉस होता है उसके साथ में, मीन्स कंटिन्यूस ब्लीडिंग इन द स्टमक, पेप्टिक अल्सर, ड्यूओडेनल अल्सर, सो वट एवर द अल्सर्स आर प्रेजेंट इन द जीआई सिस्टम, सो अलॉन्ग विथ द अल्सर्स the stool along with the ulcers the blood is lost through the stool, so means blood loss means iron is also lost through the body, okay. Next certain drugs like non-steroidal anti-inflammatory drugs, okay, non-steroidal anti-inflammatory drugs that is also causes the for example aspirin, warfarin, heparin, okay. These are antiplatelet, aspirin is an antiplatelet, warfarin is an anticoagulant, this is a oral anticoagulant, this is a IV anticoagulant, okay. So antiplatelet se blood ko thin karta hai, so blood ko thin karne se kya blood losses hone ke chances hota hai, so blood losses hota hai in the sense means loss of iron, so these are the undercutting factors that the comes under the increase of losses of iron to the body through jyada लॉसेस होता है। और भी कोई कंडीशन में होता है, डायबिटिकुलाइटिस हो गया हो, ठीक है, और जीआई ट्यूमर हो, ठीक है, सडन ब्लड लॉस हो, जो भी हो, सो ये कंडीशन में क्या होता है, इंक्रीज लॉसेस ऑफ आयरन, आयरन सडनली लॉसेस हो सकते हैं। दिस आर द फोर कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर्स मेनली कॉज द आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया। द फोर कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर डिक्रीज इन टेक, decreased absorption, increased demand, increased blood loss, these are the etiological factors of iron deficiency anemia. Iron deficiency anemia means body is unable, okay, when the body storage of iron is too low to support the production of red blood cells, it is mainly occur due to the okay malabsorption or heavy blood loss through the body. Etiological factor humne dekh liya, so in next class we will discuss regarding the pathophysiology, diagnostic evaluation, management.